यूट्यूबर का गिल्ड वर्सेस हमारा गिल्ड। हमारे गिल्ड में आने के लिए आपको 1v6 निकालना पड़ेगा। कुछ नहीं करना पड़ेगा, बस हमारे गिल्ड में आ जाओ। हमारे गिल्ड में आओगे तो आपको गैलरी देना पड़ेगा, दिन का 12 घंटा गेम खेलना पड़ेगा। जब खेलना है खेलो, नहीं तो मत खेलो, कोई बात नहीं है। जिसका गेम प्ले सबसे खतरनाक होगा वही गिल्ड का एक्टिंग लीडर बनेगा। कोई भी बन सकता है, जो गिल्ड में पैसा लगाएगा वही एक्टिंग लीडर।